Hey guys, welcome to this another episode of Digital Pratik Life, and today I'm going to be sharing something which is like out of digital marketing. I have never shared this kind of videos because this is a personal thing which happened with me today. And as if you have at all been following me for a while, then you know that I always learn, apply and share. All right, so I'm sharing this OLX scam fraud. Let's just write it over here, OLX scam, or you can say a fraud thing which is happening right now. And before you go further in this video, if you have no clue about this particular thing like me, then it is not being fraud or scammed by OLX themselves. No, they are a good company, but there are a couple of people who are misusing the system in such a way that it happens like a fraud or scam for people like us, good people like us. So today I'm going to be discussing about that, and मैं थोड़ा हिंदी में भी बात करूँगा because this is something which is happening in India. तो इंडिया में ज़्यादातर लोग हिंदी में भी बात करते हैं, तो मैं ट्राई करूँगा हिंदी इंग्लिश दोनों को मिक्स रखूँगा because I'm more of like all my content since 2010 everywhere wherever I have is in English. So I'll try my best कि मैं हिंदी में भी थोड़ा बात कर लूँ. But क्या हुआ आज like मोबाइल पे है. सो मैं अभी I'll start a screen recording over here on the phone itself, and what I would do is, so I'm recording my phone right now, and this is what I'm gonna show over here in a moment. So let's say I go into this OLX application, all right, and there you go. So as you can see on my screen right over here, you can see my screen of the phone itself, and right now there are people who are coming over here, all right, and people are asking me for a couple of things. So right, so that was actually the sound of my WhatsApp or Telegram probably in my laptop. Anyways, so coming back over here, तो मैं क्या कर रहा था, आज मेरी मम्मी ने बोला कि हमारे पास 2 फ्रिज है ओवर इन हमारे घर पे, तो 2 फ्रिज में से एक फ्रिज मम्मी को बेचना था. तो मैंने बोला मम्मी OLX करके एक चीज़ होती है, बिकॉज माई पेरेंट्स आर नॉट एट ऑल अवेयर अबाउट दीज काइंड ऑफ डिजिटल प्लेटफॉर्म्स. सो आई जस्ट टोल्ड देम देयर आर प्लेटफॉर्म्स लाइक OLX वेयर वी कैन सेल अवर रेफ्रिजरेटर्स और यूज्ड प्रोडक्ट्स. तो मम्मी ने बोला ठीक है चलो कर लेते हैं अपन, तू कर ले जो भी होता है देख ले. तो हमारे पास ये वाला फ्रिज है, मैं अपनी ऐड में जाता हूँ. दिस इज़ द ऐड विच आई एम रनिंग राइट ओवर हियर. सो ये वाला फ्रिज है, देखो आप, मैंने यहाँ पर 6 पिक्चर अलग अलग लगाए हुए हैं, और ये 6 अलग अलग पिक्चर हैं, और इसके डिटेल भी डाली हुई है मैंने. सो LG का ब्रांड है, मॉडल नंबर ये है, एंड देखो इन रियल टाइम आई एम गेटिंग चैट मैसेजेस हु आर like looking for this particular thing, right? So coming back to the ad, the type is direct cool, capacity is 190 liter, and condition is excellent. It looks like new, as you can clearly see. It looks like a new refrigerator. All right, so we have 2, and mummy was planning to just sell one of them. You can see constantly I'm getting chat, so it's good that I'm in real time this is happening, because this is a post which I did today itself, like at somewhere around you can see the date from 2nd August to 1st September, and today as of now I'm recording, this is an episode of 2nd August 2019. Today only, like in the evening somewhere around 6:30 p.m. it happened, and right now as of now I'm recording this particular episode, it is 11:10 p.m. right, it's late night, and I'm doing this particular episode. So here it is, right? 63 people have already seen, 2 people have favorited this, and there are plenty of things. So what happens is I'm running this ad, so whenever somebody goes into this particular OLX app, and if they go into electronics and applications and goes into fridge, my advertisement is on the top. All right, as you can see I'm selling this refrigerator, which if you go for the new one, it is a 5-star 190 liter LG refrigerator. If you go for the new one, it is 14,000. So I'm selling it at almost half the cost over here. Not almost, like it is exactly half the cost. 7,500. It is excellent condition. So what happened was, as soon as my listing went live, in like next 5 minutes I got a call. All right, and I got a call from this particular number. So there you go, this is the guy. I don't know if this guy is real or not, but this is the number. All right, 918003893558. This is the number, and I saved his contact, and just because I have blocked him, all the chat is gone right now. But over the call what happened was, they told me that yes, they are interested in this particular product. They want this, उनको ये फ्रिज चाहिए. और उन्होंने क्या बोला कि आप कौन सा पेमेंट सिस्टम यूज़ करते हो. तो मुझे लगा भाई अभी तो कुछ देखा नहीं है, खाली फ़ोटो देख के सीधा पेमेंट के लिए तैयार हो गया है.
और मैं एक कॉल सेंटर का बंदा हूँ, लाइक इन 2010 to 2014 I was a call center guy. Now I'm digital Pratik, I'm doing into digital marketing and all those things. But just because I come from a call center background where I raised myself to a customer service head, I knew that something is wrong over here. ऐसे कोई बंदा खरीदता नहीं है कुछ भी। आपकी बात कर लो, आप क्या खरीदते हो ऐसे तुरंतली? फ़ोटो देख के पेमेंट कर लोगे क्या? मालूम भी नहीं है बंदा कहाँ है, एड्रेस कहाँ है, फ्रिज कहाँ है और ऐसे ही। उसने मेरे को बोला कि आप कौन सा पेमेंट लोगे? मैं बोला आपको देखना नहीं है। उन्होंने बोला कि हाँ ठीक है, मैंने फ़ोटो देख लिया, फ़ोटो में अच्छा लगा है तो मैं आपको एडवांस पेमेंट कर देता हूँ। मैं बोला ठीक है, आपको कौन सा अच्छा लगेगा? उन्होंने बोला कि आई यूज़ भीम एप्लीकेशन, सो दैट गाय यूजेस भीम एप्लीकेशन। आई सेड ओके फाइन, आई एम यूजिंग भीम एप्लीकेशन। सो आई शेयर्ड माई भीम UPI ID ऑन WhatsApp फॉर दिस पर्टिकुलर लिस्टिंग। एंड नेक्स्ट what happened was, like that particular guy, I'll just stop the screen recording for this one. Yep. So that particular guy, what he told me that yes fine, just send me the Bheem UPI. So I am sending Bheem UPI ID on WhatsApp, and the next thing which he is doing is he's saying that I'm sending you the payment over the call. All right, so I'm sending you the payment right now. My brother will come and pick up the fridge. All right, so he's saying like brother will come for the pickup. All right, and I was like okay fine, why is he so despo? And then I told him like okay fine, you can come but maybe after 9 o'clock because we are out right now, we were not home. So he said okay fine, that's perfectly right. And that made me even like more dicey, that I'm saying that you have to pick up the refrigerator later on, so you can इट्स ओके कि अगर आप पेमेंट अभी नहीं कर रहे हो तो भी वो पेमेंट करना चाहता था। तो फिर उसने मेरे को बोला कि आपकी भीम UPI ID पे आपको एक रिक्वेस्ट आई होगी, और वो रिक्वेस्ट थी 5,000 रुपये की। अब देखो मैं रेफ्रिजरेटर कितने में बेच रहा हूँ, आई एम सेलिंग इट एट 7,499 रुपीज़, ऑलराइट, इंडियन रुपीज़, एंड ही सेंडिंग मी अ रिक्वेस्ट ऑफ 5,000 रुपीज़। मुझे रिक्वेस्ट आई, मैं आपको रिक्वेस्ट भी दिखा सकता हूँ, और मैं ट्रांजेक्शन्स में जाता हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पर ऋतु जैन की रिक्वेस्ट कितनी है। ओके, August 2, 5,000 रुपये की एक डिक्लाइन रिक्वेस्ट है। तो मैंने क्या किया, सबसे पहला रिक्वेस्ट जब मेरे को आया ऋतु जैन का, तो मैंने वो बंदे को बोला फ़ोन पे कि आप मेरे को रिक्वेस्ट क्यों भेज रहे हो? इसका मतलब तो ये हुआ कि मेरे 5,000 रुपये मेरे बैंक में से कट होकर आपके बैंक अकाउंट में आएंगे, जबकि आपको मुझे पे करना है, ठीक है? तो आप मेरे को रिक्वेस्ट क्यों भेज रहे हो? तो बंदा मेरे को बोलने लगा नहीं मर्चेंट ID है तो ऐसा रिक्वेस्ट आएगा, आप क्लिक करो तो 5,000 डेबिट होके वापस और 5,000 क्रेडिट होंगे तो टोटल 10,000 आ जाएंगे, मीनिंग आपको 5,000 मिल जाएगा। तो मेरे को तब लगा कि 5,000 क्यों भेज रहे हैं, पर वो इतना अमाउंट क्यों नहीं भेज रहे। इसलिए मैंने बोला कि नहीं ये ऐसा नहीं चलेगा। तो उसने बोला कि देखो आपको मैं टेस्ट करके देता हूँ, 1 रुपये भेज रहा हूँ मैं आपको। उसने मेरे को 1 रुपये भेजा, ठीक है, वो 1 रुपये की भी रिक्वेस्ट ही भेजी, तो मैंने उसको एक्सेप्ट किया, यानी मेरे अकाउंट में से 1 रुपये उसके अकाउंट में चले गए। आप देख सकते हो यहाँ पर अप्रूव्ड है, राइट। और उसके बाद मुझे 2 रुपये आए वापस सामने से फ्रॉम द सेम अकाउंट ऋतु जैन। एज यू कैन सी इट इज़ सक्सेसफुल ट्रांजेक्शन। सो 1 + 1 बिकेम 2 फॉर मी, एंड मेरे को 1 रुपये मिला। सो उसका ये कहना था कि ऐसे करने से आपको पेमेंट मिल जाएगा। तो वापस उसने मेरे को 5,000 का भेजा। अब मुझे ये स्कैम पकड़ना था, ऑलराइट। और मेरा कोई हेतु नहीं था कि मैं पुलिस कंप्लेन करूँ ये वो, जस्ट बिकॉज आई कम फ्रॉम अ डिजिटल मार्केटिंग बैकग्राउंड एंड आई नो थिंग्स, आई न्यू दैट आई जस्ट वॉन्ट टू जस्ट go to the roots of this problem. All right, is it true that people are talking about OLX and all those things? Because while this was happening, I was going to Google and searching for all those things. I went to YouTube, I searched for OLX scam and fraud, and I was like, the only way to test is to actually learn and apply. This is how I'm crazy. राइट, सो मैंने ये खुद से अप्लाई करने के लिए, खुद से सीखने के लिए ये सब किया। उसको बोला कि ठीक है चल तू मेरे को भेज 5,000, क्योंकि 2 रुपये आ गए तो तू सही बोल रहा होगा। तो उसने मेरे को वापस 5,000 रुपये का ट्रांजेक्शन का रिक्वेस्ट भेजा। उसने मेरे को पैसे नहीं भेजे, उसने मेरे को रिक्वेस्ट भेजा, ऑलराइट। इसका मुझे रिक्वेस्ट भेजा, तो अब क्या हुआ, ये मेरे डेबिट हो गए, 5,000 रुपये मेरे डेबिट हो गए, राइट। आप देख सकते हो बाद में एक भी ट्रांजैक्शन मेरा 5,000 का नहीं आया, बल्कि उसने क्या किया, 5,000 रुपये के बाद 2,500 रुपये और, आप देख सकते हो क्लियरली स्क्रीन पे देख सकते हो आप मेरे फ़ोन पे 2,500 रुपये का एक और ट्रांजैक्शन भेजा, लेकिन वो मैंने एक्सेप्ट नहीं किया है। आप देख सकते हो डिक्लाइंड है, राइट। मैंने उसको फ़ोन पे ही बोला, और ये सब फ़ोन पे चल रहा है, मैं लाउड स्पीकर पे ये सब कर रहा हूँ,
ठीक है, वो फ़ोन भी डिस्कनेक्ट करने को तैयार नहीं है, वो बिल भरने को तैयार है, सब कुछ तैयार है। तो मुझे एकदम स्ट्रॉन्ग फीलिंग आ गई कि ये स्कैम ही है, बट मुझे जड़ तक जाना था। तो मैंने बोला नहीं, 2500 का मैं एक्सेप्ट नहीं करूँगा जब तक 5000 का 10,000 नहीं होता है। राइट, मेरे 5000 चले गए, अब तू मेरे को 10,000 भेज, यानी आपका 5000 का पेमेंट आया। और उसके बाद उसका कुछ हुआ नहीं, इसलिए मैंने बोला कि मैं तुमको कॉल बैक करता हूँ बाद में। उसने बोला नहीं नहीं सर, अभी करना पड़ेगा, यही मोमेंट है, क्योंकि मैं फिर बाहर जा रहा हूँ, पेमेंट नहीं होगा। मैं बोला ठीक है, मेरे को रेफ्रिजरेटर नहीं बेचना है तेरे को, ठीक है, अगर तेरे को टाइम नहीं है मेरे को, ठीक है। और ऐसे करके मैंने फ़ोन रख दिया। फ़ोन रखने के तुरंत बाद मैंने एक्सिस बैंक में कॉल कर दिया, बिकॉज मुझे पता चल गया ये फ्रॉड है। ऑलराइट, मेरे को अभी तक कोई ट्रांजैक्शन आया नहीं है, ठीक है। तो ऐसा सिस्टम है इन लोगों का। मैं एक बार वापस स्क्रीन रिकॉर्डिंग बंद कर देता हूँ। आई होप मेरा स्क्रीन रिकॉर्डिंग आ गया है दोनों, यप स्क्रीन रिकॉर्डिंग दोनों आ गया है। और ऐसे करने से मेरा 5,000 रुपये चले गए। सो दिस इज़ अ स्कैम, राइट, दिस काइंड ऑफ स्कैम इज़ हैपनिंग। और ये बंदे ने मेरे को अपना नाम बताया था, अजय खन्ना, राइट। अगर आपको पता नहीं ये इन्फॉर्मेशन हेल्प करेगी या नहीं मेरे को मालूम नहीं है, मैंने आपको फ़ोन नंबर भी बता दिया था, आप रिवाइंड कर सकते हो वीडियो को वो नंबर जानने के लिए। अजय खन्ना नाम है जो मेरे को नाम बताया गया था, अब पता नहीं वो ऐसा कोई नाम है या नहीं, बट ये नाम था। सेकंड, 5,000 रुपये जाने के बाद मेरे को पता चल गया ये स्कैम है, इसलिए मैंने तुरंत एक्सिस बैंक, ऑलराइट, मेरा बैंक एक्सिस है, तो मैंने एक्सिस बैंक के कस्टमर केयर पे कॉल किया, रिपोर्ट किया। 25 मिनट मेरा कॉल चला एक्सिस बैंक वालों के साथ। उन्होंने मेरे को एक रास्ता बताया, रास्ता इन द सेंस वो एक ही रास्ता होता है हर एक बैंक के लिए। आपको एक डिस्प्यूट फॉर्म भरना होता है, आपको कस्टमर सर्विस रिक्वेस्ट नंबर भेजेंगे वो लोग, सब कुछ कंप्लेन नोट डाउन करेंगे, एवरीथिंग वुड बी डन। एंड जब आप कस्टमर डिस्प्यूट फॉर्म बैंक में जमा कर दोगे, जबकि जो मेरे को कल करना है, आई विल बी गोइंग टू बैंक टुमारो and I'll be submitting that form to the bank. And once this is done, then in T+2 working days, T+2 का मतलब today plus 2 working days के अंदर वो 5,000 रुपये मेरे आ जाएंगे. That is what my bank has told me. But this is the entire scenario which I wanted to share with you guys today, which is not related to digital marketing, but this is like Digital Pratik live episode. So I just wanted to share this particular incident which has happened with me. And then obviously ऐसा नहीं है कि सब लोग ख़राब हैं. आप देख सकते हो, मैं अभी वापस अपना फ़ोन ऑन करके यहाँ पर आपको दिखाता हूँ OLX के अंदर. अभी भी मेरी वो ऐड चल रही है और आप देख सकते हो मेरे चैट के अंदर, ठीक है. वैसे बंदे वो होंगे, आपको अगर चैट में ऐसा आता है यूज़र इन्फॉर्मेशन नॉट अवेलेबल, ऑलराइट, यूज़र इन्फॉर्मेशन नॉट अवेलेबल ऐसा आता है, तो देख लो वो बंदा 100% वो स्कैमर ही होगा, क्योंकि उसका फ़ोन भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, राइट, उसका कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं है. देखो ये अक्षा खान करके कोई है, अप्रैल 2019 में मेंबर बना है, राइट, रिसेंटली, 0 फॉलोवर 0 फॉलोइंग, एंड उसके पास कुछ नहीं है, कुछ नहीं है. जबकि कोई अगर रियल वाला बंदा होगा, लेट्स सपोज मैं, ये लेटेस्ट ही है, समृद्ध करके अभी मेरे को कुछ आया है, राइट. हाई, आई एम विलिंग टू बाई इफ़ यू वुड लाइक टू टेल मी व्हाट इज़ द फाइनल प्राइस, एंड आई विल से दिस इज़ नॉन नेगोशिएबल, दिस इज़ द फाइनल प्राइस, राइट. नेगोशिएशन का स्पेलिंग रॉन्ग हो गया. दिस इज़ द फाइनल प्राइस, राइट. एंड देखो वो ऑनलाइन भी है, समृद्ध करके है कोई, अक्टूबर 2013 से मेंबर है, सो डेफिनेटली ये कोई सीरियस बंदा होगा. फिर मैं यहाँ पर जाता हूँ, जितेंद्र मेघवाल करके कोई है, कहाँ तक देना है सर जी, वंस अगेन सेम प्राइस, नॉन नेगोशिएबल, ठीक है. फिर ये भुप्पी करके कोई है, 3500, नोप, सेम प्राइस, नॉन नेगोशिएबल, राइट. हमें कुछ हार्ड एंड फास्ट नहीं है रेफ्रिजरेटर बेचने के लिए, सो कंडीशन अच्छा है, सब कुछ अच्छा है, तो वाई डू आई वांट टू सेल इट एन अ वेरी लो कॉस्ट, राइट. सो ऐसा सीन हुआ है. गाइज एंड गर्ल्स, इफ़ यू आर वॉचिंग दिस, इफ़ यू हैव फाउंड दिस वैल्यूएबल, डू लेट मी नो. हिंदी में भी एक बार बात कर लेता हूँ. ऐसा सोच के मैंने ये वीडियो बनाया था, तो बहुत टाइम के बाद, लाइक नॉट बहुत टाइम के बाद, लाइक ऑलमोस्ट लाइक इन माई एंटायर करियर मैंने कभी ऐसा कोई वीडियो नहीं बनाया जिसमें मैंने हिंदी और इंग्लिश दोनों में बात की हो. सो आई होप मेरा हिंदी आपको अच्छा लगा होगा, बिकॉज आई डोंट टॉक मच इन हिंदी व्हेन इट कम्स टू कंटेंट.
अगर आप मेरे को फिजिकली मिलोगे कहीं पे रास्ते में कहीं पे तो मैं हिंदी में बात कर लूँगा, बट आई डोंट नो व्हाई, बट व्हेनेवर माय कैमरा इज़ ऑन, माय कंटेंट इज़ गोइंग ऑन, आई ऑलवेज टॉक इन इंग्लिश बिकॉज दैट्स हाउ आई have built my brand and that's how I've grown my business into. So but yes, just because ये इंग्लिश में इतना फ़ायदा नहीं करता, ये इंडिया के लिए टॉपिक था, तो मैंने सोचा हिंदी और इंग्लिश दोनों को कंबाइन करके बात कर लेता हूँ. एंड आई होप यू फाइंड इट वैल्यूएबल, आई होप ये आपको हेल्प करेगा. प्लीज़ पास दिस पर्टिकुलर वीडियो एपिसोड टू एवरीबडी इन योर व्हाट्सएप ग्रुप, एवरीवेयर, वेरेवर पॉसिबल, ताकि ये और किसी के साथ ना हो. आज मुझे ये रकम नहीं भी मिलेगी तो शायद मुझे इतना फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन बहुत सारे लोग होते हैं जिनको एक्चुअली में पैसे की ज़रूरत होती है, जिनको एक्चुअली में अगर वो रेफ्रिजरेटर बिक जाएगा तो शायद उनको वो महीने में बहुत सारी हेल्प हो जाएगी वो रुपए आने से. ठीक है, और अगर उनके साथ ऐसा होता है, आप सोचो कैसा होगा. राइट, उनके पूरे बजट की वाट लग जाएगी, उनका पूरा फैमिली डिस्टर्ब हो जाएगा बिकॉज ऑफ द फाइनेंशियल इश्यूज़. सो प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़, ये वीडियो मेरे को बनाने से कोई फ़ायदा नहीं है. ठीक है, क्यों? क्योंकि मैंने ऐसे बोला, लाइक माता जी की दया है, बिज़नेस अच्छा चल रहा है, आई एम ग्रोइंग माई सेल्फ वेरी नाइसली एट द एज ऑफ 30 नाउ, एंड मेरे को ये रकम नहीं भी मिलेगी तो मेरे को फ़र्क नहीं पड़ेगा. बट ये वीडियो मैंने इसलिए बनाया बिकॉज आई केयर अबाउट यू गाइज, राइट, एंड आई लव यू गाइज. दैट्स इट फॉर दिस पर्टिकुलर वन. आई विल सी यू टुमारो.